अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये है सुजुकी स्विफ्ट। जैपनीज़ है, ऑटोमेटिक है। इसका मसला ये है कि ये स्लो रनिंग पे मिस फायरिंग कर रही है। तो चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये है जी गाड़ी, तो मैं करता हूँ स्टार्ट। इसको स्टार्ट हो गई। रेस देने पे ठीक है, अभी ये मिस फायरिंग नहीं कर रही। हाँ, रेस पे नहीं कर रही। जैसे ही मैं इसको डालूंगा डी के अंदर तो ये मिस फायरिंग करेगी। करती है हाँ, करती है ब्रेक लगा के। हाँ, जैसी आर पे की। और ये खड़े खड़े भी करती है, मतलब रिवर्स पे लगा के ब्रेक लगा के हो जाती है। तो इस पे करते हैं आज काम। तो देखें वीडियो। माशाल्लाह कोई इंजन एरर भी नहीं है और कंप्यूटर स्कैनिंग की है, कोई कोड भी नहीं है। गाड़ी वाले कह रहे हैं गाड़ी को सर्विस करवाया है, सर्विस करवाने के बाद ये मसला आया है। तो चेक करते हैं कहीं पानी तो नहीं गया गाड़ी के अंदर। ये है जी सुजुकी स्विफ्ट का इंजन, जैपनीज़ का। तो एक इंजन इसका खोलते हैं, खोल के चेक करते हैं कि सर्विसिंग के कराने के बाद क्या मसला आया। तो इसकी ये ऊपर सब कुछ खोल लिया हम लोगों ने। इंजन कोयल इसकी बाहर निकाल लेते हैं। ये देखे इग्निशन कोयल के ऊपर नमी आई हुई है, मगर गाड़ी वाले कह रहे हैं कि हम लोगों ने पहले भी इसको साफ़ करवाया है पानी को, तो गाड़ी मिस फायरिंग छोड़ गई थी। उसके बाद अब फिर नमी नमी भी आ रही है और गाड़ी मिस फायरिंग भी कर रही है। लगता है गाड़ी को बहुत लग गया है पानी। तो लिहाजा एक एक चीज़ चेक करते हैं। इग्निशन कोयलें खोल लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं और स्पार्क प्लग भी इसके खोल लेते हैं। और ये ना इग्निशन कोयल ये बिल्कुल खुश्क है, इसके अंदर नमी नहीं है। नमी जो है वो 4 नंबर वाले सिलेंडर में और 1 वाले में है, 2 और 3 में नहीं है बिल्कुल नमी। तो स्पार्क प्लग खोलते हैं, बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि स्पार्क प्लग की क्या पोजीशन है, वहाँ क्या सिस्टम है। आया वहाँ स्पार्क प्लग शॉर्ट तो नहीं है, या स्पार्क प्लग के नीचे पानी तो नहीं आया हुआ है, या साइडों में पानी तो नहीं है। इनको खोल के बाहर निकालते हैं। स्पार्क प्लग खुल गए हैं जी, बाहर निकालते हैं। ये 1 नंबर आ गया, ये आ गया 2 नंबर, ये आ गया 3 नंबर और ये आ गया 4 नंबर। 4 नंबर की जो पोजीशन है वो ठीक नहीं है, बिल्कुल ब्लैक हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ। 4 नंबर प्लग है वो शॉर्ट है, उसको या फ्यूल नहीं मिल रहा तो या करंट नहीं मिल रहा। देख रहे 3 जो है वो बेहतर है, जो 4 नंबर है ये सही नहीं है। गाड़ी वाले कह रहे हैं पहले भी खुला है, उन्होंने पहले भी चेक करवाया तो यही 4 नंबर तंग कर रहा था और प्लग के अंदर नमी भी है। लिहाजा हम इसकी जो है थर्ड बॉडी खोलेंगे, चेक करेंगे वहाँ पे पानी तो नहीं है। देख थर्ड खोली है, इसकी पूरी पानी है, देख रहे हैं आप, हल्का हल्का पानी है जैन है इसका। और इन टेक के देखिए, देख रहे हैं इन टेक की पूरी हल्का हल्का पानी है। लिहाजा इन टेक का जो इन टेक है पूरा बाहर निकालेंगे, इसके फ्यूल इंजेक्टर बाहर निकालेंगे और चेक करते हैं गाड़ी पिक कम क्यों है। तो चेक ऑक्सीजन सेंसर खोल लिया है, तो कैटलाइटिक चेक कर लेते हैं इसकी क्या पोजीशन है। 1 मिनट ज़रा। ये देख रहे हैं आप, कैटलाइटिक बिल्कुल बंद है, बिल्कुल चौक है। इसको भी साफ़ करेंगे, बिल्कुल क्लीन करेंगे। और जो फ्यूल इंजेक्टर है वो हमने बाहर निकाल लिए हैं। ये बिल्कुल देख रहे ना, ये लीक है ना ये ख़राब है, ये बिल्कुल ठीक है। जो इनकी सीलें हैं बिल्कुल ठीक है, इन्हें भी ख़राबी नहीं है। अगर चीज़ में ख़राबी ना हो मत छेड़े उसको। और ये इनटेक बाहर इसका आ गया, ये गंदा हुआ है और इसके अंदर हल्की नमी भी है। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे।
पेट्रोल के साथ। ये देखिए ना, इसको लाया, नीचे पानी गिरा है, मैं भी दिखाता हूँ आपको। पानी थोड़ा सा होते हैं, लाइन बनी हुई पानी की। इसको मुकम्मल साफ़ करते हैं इनटेक को। ये देखिए गंद कर रहा है, इससे बिल्कुल साफ़ करेंगे। तो ये माशाल्लाह साफ़ हो गया। और इसके ऊपर हम लगाते हैं जी, ये जो जैन है, हल्की हल्की सिलिकॉन लगा ली है, ताकि अगर थोड़ा सा भी जैन में फ़र्क है तो लीकेज ना हो। ठीक है जी। और इजी एयर की लाइन जो है, इसको से फिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। इसको हम फिक्स कर लेंगे। जो चीज़ ख़राब हो उस पे काम करें, जो चीज़ ठीक है उस पे काम ना करें। ये फ्यूज जनरेटर देख रहे हैं, बिल्कुल क्लीन कर दिया इनको, वॉश कर दिया इनको, बिल्कुल ठीक ठाक है, इनके अंदर फॉल्ट ही नहीं है। अब इनको हम फिट कर लेते हैं, इनटेक को भी फिट कर लेते हैं और फ्यूज जनरेटर को भी फिट कर लेते हैं। थर्ड बॉडी जो है ये बहुत गंदी है, देख रहे हैं आप। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे। इसके चौक सेंसर वाली जो साइड प्लेट है वो भी खोल ली है, वो भी गंदी है। ये आप देख रहे हैं अंदर क्या हाल है इसका, ये देख रहे हैं। सब चीज़ें बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। थ्रॉटल को करेंगे क्लीन, स्पार्क प्लग जो इसके हैं वो करेंगे साफ़ हैं, ठीक है। फ्यूज इंजेक्टर साफ़ हो गए हैं। आप फ्यूल इंजेक्टर की फिटिंग करेंगे। और इग्निशन कोयल जो है इसकी वो हमने लगा दी है, फिट कर दी हैं। आप फ्यूल इंजेक्टर फिट कर रहे हैं। इनकी जो सीलें होती हैं इंजेक्टर की, जो नीचे लगी होती है हेड के अंदर, उनको अच्छी तरीके से फिक्स करनी चाहिए और इंजेक्टर को अच्छी तरीके से वहाँ बैठाना चाहिए, ताकि वहाँ से एयर लीक ना हो ज़रा भी। देखने में कितने एहतियात से आराम से बैठा रहा हूँ, इस तरह करके, ताकि बिल्कुल सही फिक्स हो। क्योंकि पहले भी उन्होंने पानी साफ़ करवाया तो गाड़ी का, फिर नमी आ गई, प्लग खुश करवाया, फिर वो ख़राब हो गया। मगर कह रहे हैं बहुत तंग हो रहे हैं, आज जो करना है करें इसका। तो हम लोगों ने फिर इसका कैटलाइटिक भी, इसका जो कैटलाइटिक है वो भी, फ्यूल इंजेक्टर भी, इनटेक भी, स्पार्क प्लग, इग्निशन कोयल सब चेक करके लगा दिए हैं। और मैं आपको एंड पे बताऊंगा कि 4 नंबर सिलेंडर जो है उसके अंदर फॉल्ट क्या था, वो क्यों प्लग काला कर रहा था। पहले ये सारी फिटिंग कर लें अच्छे तरीके के साथ। वायरिंग जब आप खोलते हैं तो साथ चेक भी कर ले करें कि कोई तार कमज़ोर है, टूटने वाली है, ग्रिप कमज़ोर है, तो वो चेंज कर लिया करें। अभी हमने ये खोली है, अगर ज़रा सी भी जो कोई वायर कमज़ोर होगी, टूटने वाली होगी, तो फिर बाद में फिर वो मसला करेगी। फिर गाड़ी वाले आएंगे, कहेंगे यार ये क्या काम किया है। तो जब भी वायरिंग वगैरह खोले तो एक एक तार चेक कर ले कि ग्रिप लूज़ तो नहीं है, तार टूटने वाली तो नहीं है। इसकी माशाल्लाह वायरिंग A1 है, कहीं में मसला नहीं है। माशाल्लाह मुकम्मल वायरिंग लग गई, इनटेक फिट हो गया माशाल्लाह। अब थर्ड बॉडी इसकी जो है वो साफ़ होगी, वो चेक कर लेते हैं कि सही साफ़ हुई है कि नहीं हुई। ये थर्ड बॉडी देख रहे हैं आप, ये माशाल्लाह A1 हो गई है। इसकी अब फिटिंग करते हैं। फिटर के बाद माशाल्लाह जो कैटाटिक है वो भी साफ़ हो गया है, वो चेक करते हैं। ये देखें जी, कैटाटिक बिल्कुल साफ़ हो गया, बिल्कुल साफ़। अब इसका जो है ना, ये ऑक्सीजन सेंसर, उसको साफ़ करके लगाते हैं। ये आ गया ऑक्सीजन सेंसर, इसको अच्छी तरीके से फिक्स कर लेंगे। और इसकी जो चूड़ी, जब आप इसको टाइट करते हैं तो सही चूड़ी लगा कर टाइट करें, वरना चूड़ी टेढ़ी हो जाती है तो कैट हो जाता है ख़राब। सारा काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया, आज ही फिट हो गई है। गाड़ी को करेंगे स्टार्ट और चेक करेंगे एक लीटर लगाने के बाद। माशाल्लाह जी, गाड़ी से हम स्टार्ट है।
इसका इनटेक जो था उसके अंदर एक नमी थी और ऑयल था और थोड़ा बॉडी बहुत गंदी थी इसकी, एग्जॉस्ट चौक था इसका। और एक जो था 4 नंबर सिलेंडर जो था इसका वो प्लग काला कर रहा था क्योंकि उसके अंदर फॉल्ट ये था कि उसकी ये जो थी इंजन कोयल ये ख़राब थी। ये हमने एक चेंज की है, ठीक है जी। इस टाइम गाड़ी में कोई मिस फायरिंग नहीं है। देखिए अभी मैं करता हूँ उसको आर पे, ये डी पे आ गई। बिल्कुल गाड़ी इजी है माशाल्लाह, कोई इस टाइम गाड़ी में मिस फायरिंग नहीं है। तो गाड़ी को करते हैं जी डी पे, माशाल्लाह बिल्कुल गाड़ी स्टेबल है। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। ये जापानी स्विफ्ट है, क्लाइमेट कंट्रोल वाली ऑटोमेटिक। तो इसका इशू जो आ रहा था वो आ रहा था मिस फायरिंग का बहुत ज़्यादा, और झटके बहुत दे रही थी गाड़ी, पिक नहीं दे रही थी। पिक का मसला जो था इसका वो कैटालिटिक बंद था इसका, तो झटके ले रही थी, वो मिस फायरिंग कर रही थी और मिस फायरिंग की वजह से भी गाड़ी पिक लेती नहीं है। मगर जब गाड़ी आ जाए तो आप चाहिए हर चीज़ चेक कर लें, पहले से चेक करने के बाद गाड़ी वाले को बता दें ये काम इसमें है। आज आप कोयल चेंज करें, कल आप फिर कैट साफ़ करें, तो बेहतर होता है सब कुछ चेक कर लिया जाए गाड़ी का क्या क्या इशू। अगर कैट साफ़ है तो साफ़, इनटेक ठीक है तो ठीक है, थोड़ा बॉडी साफ़ है तो साफ़ है। तो अगर उसके अंदर मसला है तो गाड़ी के वाले को बताएं ये मसला है। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम क़याम करें, दुआ भी करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।